गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, प्रॉफिट 666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपको देवी पद्मावती के उस महामंत्र के बारे में बता रही हूँ जो हर काम, कार्य और हेतु में यश और सफलता देता है और भाग्य बदलने में मदद करता है। इसीलिए यह एक प्रचंड ऊर्जा निर्माण करने वाला सर्व कार्य सिद्धि और सोया हुआ भाग्य या बंद किस्मत का ताला खोलने वाला महामंत्र है, जिसको बोलने की विधि अत्यंत सरल और आसान होने के कारण कोई भी व्यक्ति इसका बिना परेशानी से प्रयोग कर सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। देवी पद्मावती आदि शक्ति का ही रूप है, जिनकी पूजा अर्चा हिंदू और जैन धर्म में होती है। उन्हें लक्ष्मी माता का रूप कह के भी देखा जाता है और उनकी पूजा अर्चा शीघ्र फलदायी साबित होती है। आज इस वीडियो में मैंने जिस मंत्र के बारे में बताया है वह एक सिद्ध मंत्र है और अगर आप किसी भी कार्य, काम या महत्वपूर्ण मुलाकात या प्रस्ताव या यात्रा के लिए जा रहे हो तब इस महामंत्र का सिर्फ 21 बार जाप करने से हर कार्य में सिद्धि प्राप्त होती है। अगर लाख कोशिश करने पर भी आपका भाग्य नहीं खुल रहा है और काम और कार्य बनते बनते बिगड़ रहे हैं, जिसके कारण आप हमेशा दुर्भाग्य से पीड़ित हो, तब आप इस मंत्र को हर दिन सवेरे दांत साफ करके मुखमार्जन और स्नान करने के बाद 7 बार बोलकर आचमन करें और आँख बंद करके पद्मावती देवी का विराट यानी कि ब्रह्मांड रूप का स्मरण करें। आचमन करना यानी कि अपने दाहिने हाथ के हथेली में जल लेकर मंत्र का 7 बार जाप करके उस जल को सेवन करना है, ऐसा होता है। इस महामंत्र से दुश्मन की परेशानी भी बंद हो जाती है और अपार धन दौलत का वर्षाव होता है। इस वीडियो के अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। अब मैं आपको मंत्र सुना रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। ओम नमो भगवती पद्मावती वृष्टवादिनी सर्वजन क्षोभिनी ओम ह्रीं रं स्वाहा। ओम नमो भगवती पद्मावती वृष्टवादिनी सर्वजन क्षोभिनी ओम ह्रीं रं स्वाहा। ओम नमो भगवती पद्मावती वृष्टवादिनी सर्वजन क्षोभिनी ओम ह्रीं रं स्वाहा। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।